डॉक्टर स्ट्रेंज ਇਹਦੇ ਪਾਸੋਂ ਹੀ खोलो आंटी बोल भी बोलना। ये है मेरा न्यू गाइस। हेलो गाइस, न्यू टॉय। हेलो गाइस, ये है मेरे न्यू टॉयज। कैसे लग रहे हैं आपको? ये है स्पाइडरमैन मास्क। ये है स्पाइडरमैन मास्क। ये कौन है? ये आयरन स्पाइडरमैन। ये आयरन स्पाइडरमैन। और ये कौन है? ये वेनम। ये वेनम। वेनम। और ये विलन है। और ये है स्पाइडरमैन नॉर्मल स्पाइडी। अभी चलो गाइस, अभी चलो, अभी मैं आपको इसके स्विंग दिखाता हूँ। बनेंगे स्पाइडरमैन। तो गाइस मैं आपको आयरन स्पाइडरमैन के स्विंग्स दिखाता हूँ। तो ना कितने